एक इम्पोर्टेंट अपडेट है। एक प्रेस नोटिफिकेशन निकल के आई है हिमाचल प्रदेश सर्विस सिलेक्शन बोर्ड हमीरपुर की तरफ से। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक टाइपिंग टेस्ट हुआ था जो कि 18/8/2020 से लेकर 21/8/2020 तक। ओके, तो उसमें जो थी वो रिक्रूटमेंट्स थी, उसमें जनरल के थे 75, ओबीसी के 2, एससी के 11, एसटी के 5 ऑफ क्लर्क। ओके, ये क्लरिकल पोस्ट के लिए थी। पोस्ट को जो था वो आपका 746 है और ये सीधा ही 20% कोटा है जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट जो है वो हो रही थी पोस्ट कोड 746 के लिए। तो इसमें जो थे वो मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें वही बताऊंगा ताकि वीडियो लंबी ना हो पाए। तो एडवर्टाइजमेंट जो थी उसमें पहले 85 पोस्ट निकली थी, लेकिन बाद में 8 पोस्टें और निकाली गई और उसमें जो वो क्लबिंग कर दी गई और एट लास्ट जो था वो स्किल टाइपिंग टेस्ट जो था वो कंडक्ट करवाया गया 18/8 से लेकर 21/8/2020 को। ओके, और उसमें जो था वो आपके 46 कैंडिडेट आए थे, उसमें 427 कैंडिडेट ही अपेयर हुए और 33 जो थे वो एब्सेंट रहे। ओवरऑल जो था वो लास्ट में 1:10 यानी कि एक पोस्ट के ऊपर 10 लोगों को बुलाया गया था स्किल टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो उनका रिजल्ट जो आपके सामने है और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है वो रोल नंबर उन लोगों के दिए गए हैं जो जिनकी सिलेक्शन हो चुकी है। तो ज़्यादा डिटेल में जाते हुए आप इसकी चाहे स्क्रीनशॉट खींच लीजिए या जैसे भी आपको सुविधा हो बोर्ड की साइड पे जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और ये कैंडिडेट जो है और इम्पोर्टेंट एक और नोटिफिकेशन है जिसे मैं बताऊंगा आपको। उसमें एक इसी नोटिफिकेशन में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, उसमें आपका इवैल्यूएशन जो है वो 15 मार्क्स की होगी। तो उसकी डेट जो है 22 सितंबर जो है 9:30 बजे HP स्टाफ सेक्शन हमीरपुर में जो है वो रखी गई है। और उसमें जो है आप एसेंशियल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड अपने जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं वो आप लेके आए और उसके साथ जो है आपका 1 ID प्रूफ एंड कॉपी ऑफ डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म जो कि आप डाउनलोड करेंगे वो, और सेट ऑफ सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज ऑफ ऑल डॉक्यूमेंट्स। एक तो ओरिजिनल लाने हैं, बाकी एक सेट बना के आपने सेल्फ अटेस्टेड कॉपी लेके आनी है। इनकेस कैंडिडेट डज नॉट अपेयर, अगर आप अपेयर नहीं हो पाते हैं तो वो इवैल्यूएशन जो है उनकी फर्दर सिलेक्शन के लिए जो है वो मान्य नहीं होगी, वहाँ से वो आगे नहीं बढ़ सकता है। एंड रिजल्ट आल्सो अवेलेबल ऑन ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है, आपको वहाँ से चेक कर सकते हैं आप। और फिर भी बोर्ड की तरफ से कहा गया है व्हाइल एवरी केयर हैज़ बीन टेकन इन प्रिपेयरिंग द रिजल्ट पॉसिबिलिटी ऑफ टेक्निकल एरर कैन नॉट बी रूल्ड आउट। देखिए, टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से अगर कोई गलती हुई हो तो उसको जो है कमीशन रिजर्व द राइट टू रेक्टिफाई द सेम लेटर, और इस लेटर को जो रेक्टिफाई कर सकता है। वैसे गलती के चांसेस ना के बराबर है, 0 के बराबर है, लेकिन फिर भी यहाँ पे मेंशन किया गया अगर फिर भी कोई टेक्निकल एरर रहता है तो उसे वो रेक्टिफाई करने के लिए पूरे वो हकदार है, वो ऐसा कर सकते हैं। तो ये आपके रोल नंबर है। सो जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करें चैनल एंड लाइक करें और जो कैंडिडेट हैं उनको भी शेयर करें। सो थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे एंड बेस्ट ऑफ लक।